भाई इस वीडियो में आपको पता चलेगी सूरज ट्रैक्टर का अभी देखना क्या होता है। ये आदमी ट्रैक्टर के टाले में बैठेगा और इसका वजन 7 kg है। देखिए ट्रैक्टर खींचता है या नहीं। खुद ट्रैक्टर घर पे बनाया है। अभी देखेंगे जिसने अभी ऊपर पार्टी डाल दी है और रिमोट भी उसके हाथ में। देखो इसके ऊपर बैठ गया, देखो दोनों पैर के अंदर रख दिया। ट्रैक्टर की डिजाइन भी देखो, उसका टायर भी लगाई, क्या ही ट्रैक्टर सही चलने लगा। देखो 8 kg टॉय ट्रैक्टर चला दिया, क्या ही कंपनी गजब भाई, क्या ही टैलेंट है बंदे में। इसी वीडियो के लिए लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब